साउथ कश्मीर के कुलगाम डिस्ट्रिक्ट के फ्रिजल इलाके में बुधवार को अपने सहयोगी की राइफल के दुर्घटनावश चल जाने से सेना का एक जवान घायल हो गया। एक सीनियर पुलिस अधिकारी द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक दुर्घटनावश गोली चलने से सेना के एक जवान की उंगली में चोट लगी है। उसे तत्काल इलाज के लिए नज़दीकी हॉस्पिटल में ले जाया गया। क्या बात है मिस्त्री, बड़ा परेशान लग रहा है। क्या बताएं बाबूजी, कई कंपनियों के कील लाए पर सभी के सभी टेढ़े हो जा रहे हैं। इन कीलों ने तो परेशान कर दिया है। परेशानी दूर करनी है तो आरके इंडस्ट्रीज के स्ट्राइक ब्रांड के कील और कब्जे ही उपयोग करो, जो देते हैं मजबूती की गारंटी। तो चले फिर स्ट्राइक ब्रांड के कील लेने। बिल्कुल, चलो। स्ट्राइक ब्रांड लगाओगे तो मजबूती पाओगे और परेशानी को भी भगाओगे। जीके अपडेट रहे हमारे साथ। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook पेज लाइक जरूर करें। फॉर एडवर्टीजमेंट प्लीज कॉन्टैक्ट 705-109-1811।